Yes, good morning everyone. Just going to start in a minute. Yes, what we were discussing last time, we introduced geometric series and the telescoping series, and we saw that when they are convergent. So so today we'll be doing more examples of the same for the telescoping series, so all your remaining doubts about that will be cleared, and then we'll move towards the next thing. Right, so let me begin with example 2. So this is the series which is given to me. Yeah, so this is summation n is equal to 1 to infinity 4 over 4n minus 3 by 4n plus 1. So we have to look at this and identify that what test we can apply. So far हमने सिर्फ दो ही तरह की सीरीज डिस्कस की हैं, ज्योमेट्रिक सीरीज और टेलीस्कोपिंग सीरीज. इट्स क्लियरली नॉट अ जीपी सीरीज बिकॉज वी नो हाउ डज अ जीपी सीरीज लुक्स लाइक. सो जीपी सीरीज जनरल टर्म लुक्स लाइक दिस, दैट देयर शुड बी सम मल्टीप्लायर जिसकी पावर में एन या एन माइनस वन हो, बट दिस इज नॉट लाइक दैट. सो द थिंग विच वी कैन ट्राई फॉर दिस, वी कैन ट्राई ब्रेकिंग इट इन टू पार्शियल फ्रैक्शंस एंड सी whether this becomes a telescoping series or not. So I told you the technique. This fraction you have to break using the method of partial fractions like this. So all of you can easily do that the way I explained you. Using the method of partial fractions, we will be able to write that as the difference of two fractions or the sum, whatever it turns out to be. So this is 1 over 4n minus 3 by 1 over 4n minus 1. So when you write the general term of the series by breaking into partial fraction, after that you have to define the sequence of partial sums. So sequence of partial sums, first term is a1. So a1 is so this is your an now, right? This is the general term of the series an. So a1 is 1 over 4 minus 3 minus 1 over 4 plus 1. So this is clearly, so when you put n is equal to 1 in this, so clearly this term is 1 minus 1 by 5. And S2 will be A1 plus A2. So A1 you have already evaluated, 1 minus 1 by 5. And A2 is going to be 1 over 8 minus 3 when you put n equals to 2. So this is 8 minus 3 and then it is going to be 8 plus 1, that is 9. So when you will be writing it like this, this will be 1 minus 1 by 5. Plus 1 by 5 minus 1 by 9. So you keep on doing that, and that way you will reach the general term Sn. So 1 minus 1 by 5. Then you will be having plus next term 1 by 5 minus 1 by 9. Similarly, you can see the next term is going to be this because the difference is of 4, right? 5, 9, then 9, 13. Then 13, 17, and you keep on doing that. So the last general term, if I'll say, it will be 4n minus 3, 4n plus 1. So this is the same term which comes here because that is the an, because Sn is the sum of first n terms, right? And now you do the simplification. So when you will be looking at, so this definitely cancels out the all the intermediate terms, wo cancel ho jayenge, and you will be left with just the first and the last term. So this is the point where you get to recognize ki actual mein ye telescoping series hai because the terms are getting cancelled. I'll give you an example after this jisme hum try karenge usko telescoping series ke method se karne ka, but zaruri nahi har series telescoping ho jo bhi hum partial fraction jiske upar bhi laga rahe hain, right? So wo us example se clear ho jayega, but we have to reach up to at least the two terms to see ki wo telescoping hai ke nahi hai. So if your terms get cancelled and your general term of the sequence of partial sums comes like this, so now we know it is easy to evaluate the limit n tending to infinity Sn. So this way it will be 1 minus 1 by 4n plus 1. So that way it will be 1. So since this limit exists, this is
a finite and unique limit. Therefore, the sequence Sn converges and the series jo aapko given hai summation An also converges and the sum of the series is 1 and equals to 1 to infinity. So we know this result is coming from that theorem. Jo is sequence ki limit hoti hai, wohi sum of the series bhi hota hai. So telescoping series ka ye dusra question tha. In this also we saw that the series is convergent and the sum of the series is turning out to be 1. Right? So let me give you another example jisko hum is tarike se try karenge, but you will see ki wo telescoping series nahi banegi. So we will leave that like that. So let's do this example. N equals to 1 to infinity log n minus log 2n plus 1. Actually, the given question is this. If you go by the statement, so this is the statement which has been given to me, right? So log n by 2n plus 1. So now if I'll, obviously this can be written like this. And now if I'll directly write the sequence of partial sums, because yahan pe method of partial fractions use karne ki to zarurat nahi hai. Already aapki jo term hai series ki, it's the difference of two terms. So let's try to see what will be the sequence of partial sums. So S1 will be, you put N1. So log 1 minus log 3, right? S2 will be log 2 minus log 5. You put n equals to 2. This is a2. S2 will be, yeah, pehle s1 ki term obviously aayegi, uske baad aapke paas aayega log 2 minus log 5. So yahi se aapko clear ho gaya ki terms cancel nahi hone wali hai, right? Kyunki log 1 minus log 3 tha, agar yahan pe plus log 3 aata only then wo cancel out hongi. तो आपको आगे जाने की जरूरत ही नहीं है. आपको यहीं से आइडिया लग गया है कि टर्म्स जो हैं कैंसिल होती नहीं नजर आ रही हैं. जैसे लास्ट क्वेश्चन में हमने जैसे S2 लिखा था, सो वी गॉट टू सी कि माइनस वन बाय फाइव है, ये प्लस वन बाय फाइव है, तो ये कैंसिल हो जाएंगे. बट फ्रॉम हेयर एट दिस पॉइंट ओनली इट्स क्लियर कि ये कैंसिल नहीं होंगे. सो देयरफॉर एक्चुअली दिस इज नॉट अ टेलीस्कोपिंग सीरीज. तो क्योंकि ये टेलीस्कोपिंग सीरीज नहीं है, तो इसको हम इस टेक्निक से आगे कुछ भी कंक्लूजन पे नहीं पहुंच पाएंगे. बिकॉज वो टेक्निक लगाने का मतलब ही यही है कि आपका सीक्वेंस ऑफ पार्शियल सम्स एक सिंपल से टर्म में आ जाए. अब अगर ये बीच वाली टर्म्स कैंसिल नहीं होगी, सो हमारा एस एन इस फॉर्म में होगा कि हम उससे कुछ कंक्लूसिव आर्गूमेंट जो है विदड्रॉ नहीं कर पाएंगे, इंटरप्रेट नहीं कर पाएंगे. सो वील लीव दिस क्वेश्चन लाइक दैट. वी ओनली कंक्लूजन वी आर मेकिंग इज नॉट अ टेलीस्कोपिंग सीरीज. Now, what will happen when you are going to attempt this question? Say the question is still the same, that we have to determine whether this series is convergent or divergent. The fundamental question is the same. आपने ये तो बता दिया कि telescoping series नहीं है, but आपने ये नहीं बताया ये convergent है कि divergent है. So it only means कि ये वाले method से, telescoping series के method से हम इसको identify नहीं कर पाए as convergent or divergent. But we will use some other technique, right? So that's why we need to build some new techniques or formulas. Ab kyunki na ye series GP series hai, na ye series telescoping hai, so that means there should be some alternate way of identifying whether this series is convergent or divergent. So now we are going to look at the next test. To hamare paas abhi next jo hum technique karenge, so they are going to be the solution for this kind of test. इस पूरे चैप्टर में यही होगा. हम different different test करेंगे, because सभी test किसी series पे apply होते हैं, किसी पे नहीं होता है. तो it's just we have to identify which test will be applicable so that we get an answer for the series convergence or divergence. So ये telescoping series नहीं बन रही है in the previous example. So that's why we just could not do anything about it. Right, so let's move towards the next test. Please understand this very carefully. You can hold ma'am, on your questions till the end of the lecture. Ma'am, bacche keh rahe hain ki telescopic series ban rahi hai piche wali. Nahi ban rahi beta. They can hold on your doubt. Maine explain abhi kiya hai. It's not a telescoping series. How you can see that? Ye terms cancel nahi hui hain. ये n है, ये 2n plus 1 है. n is just n. n की values आएंगी 1, 2, 3, 4, 5. 2n plus 1 odd values होती हैं, right? When you would,
तो वन आएगा, टू आएगा, अब एस थ्री लिखोगे लॉग थ्री उसमें आ जाएगा, बट यू विल नॉट सी द कैंसलेशन ऑफ ऑल द टर्म्स, इवन वाले कैंसल नहीं होंगे. अब ओके आई गॉट वेयर आर यू कन्फ्यूज, अगर आप एस थ्री लिखोगे ना, ठीक है आई नो वेयर आर यू कन्फ्यूज, आई कैन एक्सप्लेन यू दैट. आप एक नेक्स्ट टर्म लिख लो, नेक्स्ट टर्म में आ जाएगा लॉग थ्री माइनस एन को थ्री पुट किया सो टू थ्री सिक्स प्लस सेवन, राइट, सो थ्री वाला कैंसिल हो गया अकॉर्डिंग टू यू. सिमिलरली फाइव भी कैंसिल हो जाएगा, सेवन भी कैंसिल हो जाएगा, बट यू विल बी लेफ्ट विद टू फोर, जो इवन वाले टर्म्स है ना, लॉग टू लॉग फोर, वो कैंसिल नहीं होंगी क्योंकि यू सी ये इवन नंबर्स हैं, मीन्स इसमें सारे नंबर्स आएंगे इवन भी ऑड भी, इसमें सिर्फ ऑड आएंगे, तो ऑड वाले कैंसिल होंगे, सिर्फ इवन वाले नहीं कैंसिल होंगे, सो यू वॉन्ट बी एबल टू डिक्लेयर इट एज अ टेलीस्कोपिंग सीरीज. तो डोंट गेट कन्फ्यूज इन दैट कि ये टर्म्स कैंसिल हो रही हैं, सिर्फ ऑड ऑड वाली होंगी, इवन वाली कैंसिल नहीं होंगी, यू विल बी लेफ्ट विद दैट. सो इट्स नॉट अ टेलीस्कोपिंग सीरीज एंड आई होप दैट्स क्लियर नाउ. सो नाउ लेट्स मूव टू द नेक्स्ट टेस्ट. प्लीज अंडरस्टैंड दिस वेरी केयरफुली. सो दिस इज नोन एज nth term test for divergence. So it's clear from its name only that this is a test for divergence. Means अगर ये test हम apply करते हैं और इसकी conditions जो हैं satisfy होंगी तो इससे हमें series पता चलेगी जो divergent है. कभी भी हमें convergent का answer नहीं मिलेगा, but हमें divergent series के बारे में पता चल जाएगा इस test से, right, if it is applicable. So let's first see the statement of this test. What does that mean? So this says if summation n is equal to 1 to infinity an, that is a general notation of the series, that if the series converges, then limit n tending to infinity an goes to 0. So this is the statement of the test which you need to remember. And now let's understand this very carefully. इस स्टेटमेंट का मतलब है कि अगर कोई सीरीज कन्वर्ज कर रही है तब उसकी nth लिमिट हैज टू गो टू जीरो. मींस द nth टर्म ऑफ दैट सीरीज हैज टू गो टू जीरो. इट मेक सेंस क्योंकि कन्वर्जेंस का मैंने आपको जो मतलब समझाया था, तो कन्वर्जेंस का मतलब था कि जो आप टर्म्स ऐड करते जा रहे हो, राइट, आप देखो ए वन प्लस ए टू प्लस ए थ्री प्लस ए फोर, यू कीप ऑन एडिंग. So obviously, if you are keeping on adding and the still the sum is turning out to be a finite value, sum finite आने का मतलब क्या है? Series convergent है. तो obviously ये तभी हो पाएगा कि जो आपकी terms के magnitude हैं, ये जो आपकी terms हैं a5, a6, they are gradually becoming smaller and smaller. Because if every time you will add a bigger number, so obviously the sum is going to increase like very high. For example, you take simple example. 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5. This is clearly a divergent series. क्योंकि इसका सम जो है इंक्रीज होता ही जा रहा है, इंक्रीज होता ही जा रहा है. अब पहला सम था 1, दो टर्म्स का सम आया 3, तीन टर्म्स का सम आया 6. So you can see जो टर्म्स आप gradually उसमें ऐड करते हो उनका मैग्नीट्यूड जो है बढ़ता ही जा रहा है विद टाइम, एंड इट्स अ वेरी रीजनेबली हाई मैग्नीट्यूड. सो देयरफॉर दिस विल बी अ डाइवर्जेंट सीरीज. बट कन्वर्जेंट सीरीज में क्या होता है, सीरीज कन्वर्जेंट तभी करेगी अगर उसका nth लिमिट जो है जीरो को जाएगा. आई मीन्स ये जो टर्म्स के मैग्नीट्यूड हैं दे शुड बी स्मॉल, बिकॉज इफ यू कीप ऑन एडिंग बिगर मैग्नीट्यूड्स, द नंबर्स विच आर रीजनेबली ग्रेटर देन जीरो, द पॉजिटिव क्वांटिटीज, इट्स यू विल नॉट बी गेटिंग अ सम विच इज कन्वर्जेंट. सो दैट्स वाई फॉर कन्वर्जेंस इट इज द नेसेसरी कंडीशन दैट द लिमिट हैज टू गो टू zero. If the series is convergent, then its nth term magnitude should go to zero as n goes to infinity, right? So that's the meaning of this statement. So the meaning of this statement I am explaining again, ki agar ek series convergent hai to uski nth term means jo ye aapko series ka notation mila hai, summation n is equal to 1 to infinity an, so jo ye an hai it should go to zero. Its nth limit should go to, its infinite limit should go to zero. Means iska jo magnitude hai that should become zero as n goes to infinity. Essentially it means ki aap jo series mein terms add karte ja rahe ho, so
what is happening with every next term, जैसे ये सेवेंथ है, ये एट्थ है, ये नाइन्थ है, with every next term, the magnitude of the quantity जो आप उसमें add कर रहे हो, that is becoming smaller and smaller. Because if it is becoming bigger and bigger, so there is no point of getting convergence. वो series आपको हमेशा divergent ही मिलेगी. That's why it has to be small magnitude which you are adding. Only then we can say it does not make sense. For example, suppose आपने कोई hypothetical example ले लेते हैं. कोई series की 100 terms को add कर दिया. पहली 100 terms को add कर दिया. Suppose उनका sum आया 2, right? Suppose कुछ भी है वो series. उसके बाद जब जैसे ही मैंने उसमें 101 टर्म डाली, उसका मैग्नीट्यूड था 0.001. सो उसका सम क्या हो गया, 2 प्लस 0.0001. फिर जो मैंने नेक्स्ट 102th टर्म डाली, उसका मैग्नीट्यूड था 0.0001, और भी छोटा है. तो उस टाइम पे सम क्या हो जाएगा, 2.001001, राइट? ये ऐड होता जा रहा है जो हम ऐड कर रहे हैं. सिमिलरली अब इससे नेक्स्ट टर्म उससे भी छोटा है, सो इट विल जस्ट कीप ऑन एडिंग इन द डेसिमल एक्सपेंशन, बट असेंशियली दिस नंबर्स आर वेरी वेरी क्लोज टू 2. तो ऐड करते करते उनके मैग्नीट्यूड इतने नहीं बढ़ेंगे कि वो 2 से 3 हो जाए. इट विल वेरी वेरी क्लोजली स्टे टू 2, लाइक यू कैन सी 2.001, 2.00001. सो दीज आर द मैग्नीट्यूड विच आर गेटिंग एडेड. तो ये होता है कि आपके फाइनेटली मेनी टर्म्स से कुछ सम आ जाता है, उसके बाद वाली टर्म्स का मैग्नीट्यूड इतना स्मॉल होना शुरू हो जाता है कि एक्चुअली इट डज नॉट मैटर एट ऑल. तो सम असेंशियली रिमेन्स द सेम, तो दैट सीरीज इज काइंड ऑफ कन्वर्जेंट. तो कन्वर्जेंट सीरीज की ये नेसेसरी प्रॉपर्टी है कि उसकी टर्म्स के मैग्नीट्यूड जो है ग्रेजुअली एज एन इज बिकमिंग लार्जर, लिमिट एन टेंडिंग टू इन्फिनिटी का वही मतलब है, एज द नंबर ऑफ टर्म्स इज बिकमिंग इंक्रीजिंगली हाई, their magnitudes are becoming as small as possible, so they are approaching zero. You are adding zero, you are adding literally something which is very close to zero. Only then uske addition se koi farak nahi padega. Agar aap zero se badi cheeze like 0.5, 0.1, 1, 2, 3, these sort of magnitudes if you keep on adding, to obviously aapki series ka sum jo hai reasonably badhta hi jayega, so wo divergent series ki category mein aa jayengi. So that's why this is the meaning of this statement. That, let me write it again because I have to rephrase it to use it in the question. So this is the statement कि अगर कोई series converge करती है तो उसकी limit n tending to infinity an जो है that has to be zero. अब हमारा question क्या होता है, हमारा question होता है कि series convergent है कि नहीं है. तो इस statement का मतलब है कि हमें ये information नहीं होगा, इस स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग हमें ये पता होना चाहिए कि सीरीज कन्वर्जेंट है, तब हम ये इम्प्लाई कर सकते हैं बिकॉज दिस इज इट्स मीनिंग. बट एक्चुअल में हमारा क्वेश्चन रिवर्स होता है, हमें सीरीज की कन्वर्जेंस नहीं पता होता है. सो वी हैव टू रीफ्रेज दिस स्टेटमेंट. इसको यूज करने के लिए हम इसको रीराइट करेंगे. रीराइट ऐसे करेंगे दैट इफ लिमिट एन टेंडिंग टू इन्फिनिटी ए एन इज नॉन जीरो, देन द सीरीज समेशन एन इज इक्वल टू 1 टू इन्फिनिटी ए एन डाइवर्जेस, राइट? तो ये दोनों जो स्टेटमेंट्स हैं ये इक्विवेलेंट हैं. इसको चाहे ऐसे सोच लो चाहे ऐसे सोच लो, इट हैज इट्स वन ऑफ द सेम मीनिंग. बिकॉज व्हाट आई एम टेलिंग यू कि सीरीज की कन्वर्जेंस के लिए ये एक नेसेसरी कंडीशन है, इसका होना जरूरी है. तो नेसेसरी कंडीशन का मतलब क्या होता है कि अगर ये नहीं होगा तो सीरीज कन्वर्जेंट भी नहीं होगा. बिकॉज दिस इज द वे यू हैव टू रिमेंबर दिस, बिकॉज दिस इज द वे वी कैन अप्लाई दिस थ्योरम इन क्वेश्चंस. ये थ्योरम की एक्चुअल स्टेटमेंट है, बट क्योंकि हम उसको क्वेश्चंस में अप्लाई नहीं कर सकते हैं, क्योंकि क्वेश्चंस में ये गिवन नहीं होता है, रादर ये आस्क्ड होता है, हमसे क्वेश्चन पूछा जाता है. तो हमें इसको दूसरे सेंस में इक्विवेलेंट वर्जन इसका रिमेंबर रखना पड़ेगा, विच इज दिस कि अगर लिमिट जीरो नहीं है तो दैट मीन्स वो सीरीज क्या है, डाइवर्जेंट. दैट इज व्हाई टोल्ड यू द नेम ऑफ द टेस्ट इज nth टर्म टेस्ट फॉर डाइवर्जेंस, कि जब जब ये टेस्ट एप्लीकेबल होगा तब हम उस क्वेश्चन पे जो कंक्लूजन ड्रॉ कर सकते हैं डाइवर्जेंट का ड्रॉ कर सकते हैं, अदरवाइज वी कैन नॉट ड्रॉ द दिस, राइट? तो और इसका कन्वर्स नहीं आपको इम्प्लाई करना, मीन्स मैं वो भी बता देती हूँ. इफ लिमिट n टेंडिंग टू इन्फिनिटी ए एन इज जीरो, मान लो लिमिट जीरो आ गई, देन समेशन ए एन मे और
may not converge. ये बहुत important है, आप बहुत लोग गलत imply करते हैं इसको. तो अब के लिए आप just इतने को याद रखोगे, because that's what the questions we have to do with this information. आपको limit निकालना है, nth term test लगाना है, suppose आपने, आपको limit निकालना है. It's very easy to remember. Non-zero आई limit, तो सीधा लिख दो series is divergent. Zero आ गई, then you cannot draw any conclusion. Then zero आने का मतलब convergent नहीं है, right? Because ये result if and only if नहीं था. This was a one-sided result. If and only if जब result होते हैं तो मैं आपको बताती हूँ कि आप उसको दोनों तरफ से use कर सकते हो. But this result is not if and only if. Convergence implies limit zero, but limit zero does not imply the convergence, right? So limit non-zero implies divergence, but limit zero does not imply anything. तो जब limit zero आ जाए तो हम question को वहीं छोड़ देंगे, means और we will say कि nth term test से हम उसका कुछ conclusion नहीं draw कर पा रहे हैं, we will use some other test, right? So in this case we will use some other test. Second case में अगर limit zero आ गई तो, right? So now we are going to do the examples. So आपको examples से clear हो जाएगा. इन बहुत सारे examples हमें देखने को मिलेंगी जिसमें हमारे पास ये वाली situation है. I hope the statement is clear. Series के convergence के लिए limit का zero होना जरूरी है, but limit के zero हो जाने से series convergent नहीं होता है, right? So this is not the sufficient condition. This is necessary but not sufficient. तो हम इसको इस फॉर्म में यूज करेंगे. सो लेट मी गिव यू वेरियस एग्जांपल्स वेयर वी कैन अप्लाई दिस. एंड वन थिंग इज क्लियर, ये टेस्ट यूनिवर्सल है. यूनिवर्सल मींस आप इसको किसी भी सीरीज के ऊपर लगा सकते हो. जीपी पे लगा लो, टेलीस्कोपिंग पे लगा लो, चाहे उनके इंडिविजुअल टेस्ट भी हैं, जैसे जीपी का अपना टेस्ट है, टेलीस्कोपिंग का अपना एक टेस्ट है, बट nth टर्म टेस्ट इज यूनिवर्सल. ये हर सीरीज के ऊपर लगेगा, तो मेक इट अ हैबिट. इसके बाद अभी आप जितने भी क्वेश्चन अटेम्प्ट करोगे जिसके ऊपर आपको सीरीज की कन्वर्जेंस डाइवर्जेंस चेक करनी है, सो मेक इट अ हैबिट, राइट इट इन योर नोटबुक दैट दिस इज द फर्स्ट थिंग विच शुड कम टू योर माइंड. जब भी आपको सीरीज का कोई भी क्वेश्चन नजर आए तो द फर्स्ट थिंग विच शुड कम टू योर माइंड इज nth टर्म टेस्ट. कि पहले उसके nth टर्म लगा के देख लेते हैं, हो सकता है वहीं से डाइवर्जेंस आ जाए, राइट? सो वो ईजी हो जाते हैं क्वेश्चन. So this is the first example, summation n square. So let's take this example. So इस पे हम nth term test लगाते हैं. So this is my general term a n, which is n square. So all what you have to do is compute this limit n tending to infinity a n. So I can see the answer of this limit is infinity, right? Which is non-zero. तो एक ही condition है, नॉन जीरो होना चाहिए. अब ये नॉन जीरो में इंफिनिटी भी आएगा, रियल नंबर्स पॉजिटिव नेगेटिव भी आएंगे, डज नॉट एग्जिस्ट भी नॉन जीरो की ही कैटेगरी में आएगा. सो जीरो के अलावा कुछ भी है, लिमिट डज नॉट एग्जिस्ट है, नॉन जीरो है, इनफाइनाइट है, माइनस इनफाइनाइट है, कुछ भी है, ऑल दोज केसेस क्वालिफाई इन दिस कैटेगरी दैट द लिमिट इज नॉन जीरो. सो द इम्प्लीकेशन इज द सीरीज इज डाइवर्जेंट. सो देयरफॉर द आंसर टू दिस क्वेश्चन इज डाइवर्जेंट. So it was very easy. आपको सीधा nth limit निकाला, limit n tending to infinity, non-zero आ गया, आपका question finishes there only. You get the answer is divergent. Similarly, you can try on other examples, say n plus 1 by n. So now let's take limit n tending to infinity, n plus 1 by n. So this is 1 plus 1 by n. We know that this is 1. Clearly non-zero, therefore divergent. That's how easy this test is to apply. The only condition is non-zero आ जाए तो हमारा question वहीं पे खत्म हो जाता है, right? I'll give you another example. Say हम 1 by n की बात करते हैं. Summation n is equal to 1 to infinity 1 by n. So let's take limit n tending to infinity 1 by n. So what is this limit? Zero. So it implies this may be convergent or divergent. So you can write anything. May converge or diverge, may or may not converge, or may be convergent or may be divergent. So at least nth term test से इस series का हमें answer नहीं मिला है, 1 by n का. तो आपके सामने तीन examples हैं, तीनों में दो में वो test ने answer दे दिया, because limit straightforward zero आ गई थी, sorry,
नॉन जीरो आई थी सो स्ट्रेट फॉरवर्डली वी राइट डाइवर्जेंट, बट जैसे ही लिमिट जीरो आती है यू विल नॉट राइट कन्वर्जेंट. रिमेंबर दिस, ये बहुत बार बच्चे गलती करते हो आप लोग, सो दैट्स व्हाई आई एम रिपीटिंग दिस सो मेनी टाइम्स. जैसे लिमिट जीरो आई आपको कुछ नहीं लिखना है, nth टर्म टेस्ट से वी विल बी राइटिंग दिस मे और मे नॉट कन्वर्ज एंड द क्वेश्चन विल कंटिन्यू. वी विल यूज सम अदर टेस्ट. अब वो सम अदर टेस्ट कौन से होंगे सो ऑब्वियसली वो हम अभी डिस्कस करेंगे इसके बाद. ओके सो दीज आर द एग्जाम्पल्स. आई कैन गिव यू वन मोर एग्जाम्पल फॉर दैट. से समेशन एन इज इक्वल टू वन टू इन्फिनिटी. दिस इज एक्चुअली गोइंग टू बी या वॉट इज द आंसर ऑफ दिस. वॉट इज दिस लिमिट एन टेंडिंग टू इन्फिनिटी. वॉट इज द आंसर ऑफ दिस लिमिट. Yeah, the answer is limit does not exist. So limit does not exist, therefore the answer is divergent. मैंने बोला है बस zero नहीं आना चाहिए, उसके अलावा कुछ भी आ जाए, it does not exist भी non-zero की ही category में जाएगा. So we will be straightforwardly right. Series is divergent. तो if somebody is having doubt कि ये test contradict कर रहा है previous examples के साथ, हमने अभी तक जितने भी examples किए हैं आप सब पे apply करके देख सकते हो. जिस सीरीज का आंसर कन्वर्जेंट आया है उसकी nth टर्म जीरो ही होगी. यू कैन ट्राई दिस वन, राइट? डू नॉट अप्लाई दिस इन अ रॉन्ग सेंस बट यू कैन ट्राई. नाउ लेट्स गो टू द सेम एग्जांपल जो हमने यहाँ छोड़ दिया था, जो मैंने कहा था टेलीस्कोपिंग नहीं बन रही. ये टेलीस्कोपिंग नहीं बन रही थी बिकॉज टर्म्स कैंसिल नहीं हुई थी एज आई एक्सप्लेन. सो इस पे हम nth टर्म टेस्ट लगाने का सोचते हैं. तो ये आपकी सीरीज है लॉग एन बाय टू एन प्लस वन summation n is equal to 1 to infinity. So this is your an log n by 2n plus 1. Is pe agar I will apply limit n tending to infinity log n by 2n plus 1. Yeah, so tell me the value of this limit. Tell me what is the value of this limit. Log 1 by 2, yeah. Log 1 by 2 is the answer, is the value of this limit. And what is that? Zero or non-zero? Clearly, that is non-zero. Magnitude se koi farak nahi padta, kuch bhi aa jaye, bas zero nahi hona chahiye. Means, zeros ke saath comparison hona. It's non-zero, therefore, divergent. So, that is how you see. Is pe telescoping wala hume test nahi laga, so humne nth term se kar liya. Ab nth term से पहले ही कर लिया होता तो हमारा आंसर पहले ही हमें पता चल जाता, डाइवर्जेंट तो हमें ये भी नहीं करना पड़ता. सो दैट्स व्हाई मेक इट अ हैबिट, सबसे पहले ट्राई टू एंड टेस्ट द सीरीज विद nth टर्म टेस्ट. अगर उनकी nth लिमिट नॉन जीरो आ जाती है, डज नॉट एग्जिस्ट आ जाती है, स्ट्रेट अवे यू कैन राइट डाइवर्जेंट, चाहे वो कोई भी सीरीज है, कोई भी सीरीज टाइप है. दिस इज अ यूनिवर्सल टेस्ट, राइट? ओके, सो let's move ahead towards the one question we are going to do. This is connected with GP series actually. ye reh gaya tha hamara ek question, this is just different type, but I just want to discuss this question. For what values of x does the following series converge? ye ek different question type hai. ये बाद में भी आएगा, जब हम पावर सीरीज करेंगे तब भी इस तरह के क्वेश्चन आएंगे, बट अभी के लिए वी कैन डू इट एज यू कैन सी फ्रॉम द स्टेटमेंट, राइट? सो अभी वो पूछ रहे हैं इफ द स्टेटमेंट इज क्लियर टू यू. फॉर व्हाट वैल्यूज ऑफ एक्स, नॉर्मली हमें जो सीरीज गिवन होते हैं एज यू सी, उनमें ये जो ए एन होता है, ए एन ये सिर्फ एन का फंक्शन होता है, बाकी इसमें फंक्शन होते हैं बट इट्स डिपेंडेंट ओनली वन वेरिएबल, दैट इज एन, वन बाय एन, एन प्लस वन बाय एन. बट दिस काइंड ऑफ सीरीज जिसमें एक्स भी इन्वॉल्व होता है, सो वो एक्चुअली पावर सीरीज की कैटेगरी में जाते हैं, बट वो जब डिटेल में आएगा पावर सीरीज हम तब डिस्कस करेंगे. बट अभी के लिए यू कैन आंसर दिस क्वेश्चन बिकॉज दिस इज वन पर्टिकुलर सीरीज टाइप. इस पे अभी nth टर्म का क्वेश्चन नहीं है, ये जीपी सीरीज का क्वेश्चन है, बिकॉज यू कैन सी दिस इज द कॉमन मल्टीप्लायर x माइनस वन बाई टू. अगर आप इस सीरीज को एक्सपैंड करोगे, so what is going to be the first term, ये n zero से start हो रहा है,
So tell me what is going to be the first term of this series, and then what is the multiplier? Multiplier I've already identified, x minus 1 by 2. So the first term of the series is 3. Because n equal to 0 put karoge, to ye wali term to raised to power 0, 1 ho jayegi. So a is 3, r is means the multiplier is x minus 1 by 2. So अब हमें पता है कि कन्वर्जेंस के लिए क्या क्वेश्चन कंडीशन होती है. ये रिवर्स क्वेश्चन है, हम उसके रिजल्ट को यूज करेंगे कि जीपी सीरीज कब कन्वर्ज करती है. व्हाट इज द रिजल्ट अबाउट कन्वर्जेंस ऑफ जीपी सीरीज? मॉड आर शुड बी लेस देन वन. अब ये आपका आर है, सो मॉड आर शुड बी लेस देन वन मीन्स मॉड ऑफ एक्स माइनस वन बाई टू शुड बी लेस देन वन, विच फर्दर इम्प्लाइज mod of x minus 1 should be 2. Everybody knows how to open or expand the modulus. So x minus 1 will lie between minus 2 and 2. This way you will get minus 2 plus 1 karenge. So this will be 3. So this is the final answer, right? So these are the different type of question which you have to do. कि आपको कंडीशन यूज करनी है कन्वर्जेंस की, बिकॉज वो पूछा गया था कि फॉर व्हाट वैल्यूज ऑफ एक्स दिस सीरीज इज गोइंग टू कन्वर्ज, राइट? सो फॉर दैट व्हाट वी डिड, वी आइडेंटिफाइड दैट दिस इज अ जीपी सीरीज, एंड देन वी आइडेंटिफाइड आर, एंड देन वी यूज द कंडीशन दैट मॉड आर शुड बी स्ट्रिक्टली लेस देन वन फॉर कन्वर्जेंट, और आर का इसमें वैल्यू सब्स्टिट्यूट किया, एंड देन वी गॉट टू नो वी आर गेटिंग एन आंसर ऑफ दिस, राइट? That for this values of x, when x will lies between minus 1 and 3 strictly, only then this series is going to converge. And can you find the sum of the series? Sum of the series is a by 1 minus r, that is the formula. So it's 3 by 1 minus r is x minus 1 by 2. And so this will be 6 by 3 minus x. So pucha nahi hai question mein, but we can find that. Right, so this was, I'm going to explain again that what is this question type. कि इसमें आपको reverse question पूछा जाता है कि ये series convergent है but कब है, when this is going to be convergent. So इस तरह के question में हमेशा एक x का parameter का involvement होता है. So because ये otherwise general question है power series का, जो हम बाद में करेंगे, but here we can do it because it's actually a GP series, और GP series is उसके लिए जो रिजल्ट है वो यूनिवर्सल है. वी कैन अप्लाई दैट कि अगर हमने आर आइडेंटिफाई कर लिया और मॉड आर लेस देन वन आ गया, सो वी कैन से इट इज कन्वर्जेंट. सो आर की वैल्यू डालते ही ये मॉडुलस को एक्सपैंड करना है, यू विल गेट दीज वैल्यूज एंड सम ऑफ द सीरीज, दिस इज द फॉर्मूला. सो दिस इज सो फार ऑल अबाउट जीपी सीरीज, टेलीस्कोपिंग एंड nth टर्म टेस्ट, राइट? सो द नेक्स्ट टेस्ट विच वी आर गोइंग टू डू इज, अब ये जो सीरीज थे आपके, ये आपके जनरल सीरीज थे, मीन्स दैट कैन बी एनी टाइप ऑफ सीरीज. इसके बाद हम सीरीज डिस्कस जो करेंगे वो है सीरीज ऑफ नॉन नेगेटिव टर्म्स. अभी तक हमने किया है nth टर्म टेस्ट विच इज यूनिवर्सल, किसी भी सीरीज के ऊपर लग जाएगा. उसके बाद हमने किया है जीपी सीरीज, वो जीपी सीरीज के ऊपर ही लगेगा. And then we have done the telescoping series. Wo bhi, if the series is telescoping, then that technique can be used. But now we will be focusing on a particular class of series, jisme sari terms kya hai? Non-negative. Non-negative ka matlab means, you can understand a1 plus a2 plus a3. Ye sari jo aapne terms likhi hai, an, this an means greater than equals to 0. This is the kind of series we are focusing on. If you remember, some of you asked me question in the very first lecture, ki kya subtractions bhi ho sakte hain? So yes, subtractions bhi ho sakte hain, but for series of non-negative terms jab hum baat kar rahe hain, that means we are focusing ourselves to all plus, ki sari terms jo hain add hi ho rahi hain, kuch bhi subtract nahi ho raha hai. So why this classification or categorization, इसका आंसर आपको बाद में मिलेगा जब हम इसके नेक्स्ट टाइप की सीरीज डिस्कस करेंगे. बट फॉर द टाइम बीइंग दिस इज अ सीरीज वी हैव टू फोकस ऑन, जिसमें सारी टर्म्स क्या है? नॉन नेगेटिव. तो इसके बाद हम जो टेस्ट करेंगे, आगे वाले 3-4 टेस्ट, वो इस पर्टिकुलर सीरीज टाइप पे एप्लीकेबल होंगे. सो यू हैव टू बी केयरफुल बिफोर अप्लाइंग दोज टेस्ट कि वो नॉन नेगेटिव सीरीज के ऊपर ही लगते हैं. सो द फर्स्ट टेस्ट विच वी आर going to do is the integral test. Actually the statement is Cauchy's
integral test. Cauchy is the name of the mathematician who gave this one. So that's why the name is there. It's simply also called integral test. You can also simply call it integral test, but otherwise the general name is Cauchy's integral test. So I'll give you the statement of this first and let's try to understand that. So we have an p non-negative, as I've just explained, you can non-negative ke upar lagega, that is an greater than equals to zero, and an is f of n. It is just a notational thing. Otherwise, jab aap questions karenge, aapko pata chal jayega ki ye f notation use karne ki zarurat nahi hai. Basically, ये हमें पता ही है कि ये जो सब ans होते हैं हमारे, जो भी हम लिखते हैं, ये सब n के functions होते हैं. So just उसको function की form में लेके आने के लिए, उसके लिए notation introduce किया गया है कि an, the general term is actually a function of n. So f has been characterized as a function, ताकि हम function की कुछ properties use कर सकें. तो फंक्शन किस तरह का होगा? दिस एफ फंक्शन शुड बी अ कंटिन्यूअस फंक्शन, इट शुड बी पॉजिटिव. पॉजिटिव ऑब्वियसली, क्योंकि सीरीज की सारी टर्म्स पॉजिटिव हैं, नॉन नेगेटिव हैं, तो एफ फंक्शन ऑटोमेटिकली पॉजिटिव ही हो गया. यू नो द मीनिंग ऑफ द पॉजिटिव फंक्शन, इफ इट्स रेंज इज पॉजिटिव, उसकी सारी वैल्यूज पॉजिटिव हैं. एंड डिक्रीजिंग फंक्शन, या सो हियर आई एम राइटिंग एफ ऑफ एक्स, राइट? ये इट्स जस्ट नोटेशन, आई एम अगेन टेलिंग यू. जैसे हम यूजली फंक्शंस को एफ एक्स, वाई इज इक्वल टू एफ एक्स टाइप लिखते हैं, तो एक्स उस पर्पज से लिए इंट्रोड्यूस किया गया, अदरवाइज यू विल सी वो एन ही है, राइट? ओके, लेट्स नॉट गेट कन्फ्यूज्ड, इसको एफ एन ही रखते हैं, अदरवाइज यू विल गेट कन्फ्यूज. वेर एफ एन इज कंटिन्यूस पॉजिटिव एंड डिक्रीजिंग फंक्शन ऑफ एन फॉर ऑल एन ग्रेटर दैन इक्वल्स टू कैपिटल एन, where capital N is a positive integer, then the series summation N is equal to N to infinity AN, and the integral capital N to infinity FN DN converges or diverges together, right? So this is a complete statement. So firstly, we'll understand the statement. What does this mean? So this simply means कि आपको एक सीरीज का कन्वर्जेंस आइडेंटिफाई करना है, तो हम उसकी कन्वर्जेंस एक इंटीग्रल से आइडेंटिफाई कर रहे हैं. और वो इंटीग्रल क्या है? तो आपको सिर्फ उस सीरीज को f की तरह लिखना है, मीन्स एज अ फंक्शन उसको ट्रीट करना है, और उस फंक्शन की ये कैरेक्टराइजेशन होनी चाहिए. जैसे हम कहते हैं ना कि ये टेस्ट कब एप्लीकेबल होगा, जैसे जीपी सीरीज टेस्ट कब एप्लीकेबल होगा, जब सीरीज जीपी सीरीज होगी. तो सेम इज हियर, इंटीग्रल टेस्ट लगाने से पहले उस सीरीज को कुछ कंडीशंस सेटिस्फाई करनी है. वो ये कंडीशंस हैं कि जो आपका सीरीज का फंक्शन है ए एन, जिसको आप बोल रहे हो, जैसे एन स्क्वेयर है, एन क्यूब है, वन बाय एन है, तो दीज आर अवर फंक्शंस ऑफ एन. तो ये फंक्शंस क्या होने चाहिए? कंटिन्यूस होने चाहिए, पॉजिटिव होने चाहिए, तो पॉजिटिव वो मोस्ट ऑफ द टाइम्स होते हैं, एंड डिक्रीजिंग. तो इसमें मोस्ट ऑफ द टाइम्स ये पॉजिटिव और कंटिन्यूस वाली कंडीशन डिफॉल्ट सेटिस्फाइड होती हैं. बहुत मींस ऑब्वियसली देयर विल बी वेरी रेयर एग्जांपल जब ये नहीं सेटिस्फाई होंगी, तब हम उनके ऊपर ये टेस्ट नहीं लगा पाएंगे. सो यू विल सी थ्रू वेरियस एग्जांपल्स ऑलमोस्ट ऑल द फंक्शन काइंड्स विच वी आर डीलिंग. हम किस तरह के फंक्शन लिख रहे हैं? लॉग लिख रहे हैं, एक्सपोनेंशियल लिख रहे हैं, ट्रिग्नोमेट्रिक लिख रहे हैं, पॉलिनोमियल्स लिख रहे हैं, रैशनल पॉलिनोमियल्स लिख रहे हैं, रैशनल फंक्शंस. सो ऑल ऑफ देम आर बाय डिफॉल्ट कमिंग इनटू द कैटेगरी ऑफ कंटिन्यूस. सो यू कैन से दिस इज काइंड ऑफ अ ट्रिवियल कंडीशन जो हर क्वेश्चन में सेटिस्फाई होगा. तो कंटिन्यूस होना चाहिए फंक्शन, पॉजिटिव होना चाहिए, वो भी होगा, एंड डिक्रीजिंग होना चाहिए, दैट्स द मोस्ट इंपॉर्टेंट कंडीशन. ये हमें चेक करना पड़ेगा, क्योंकि अगर डिक्रीजिंग नहीं है, डिक्रीजिंग होना ट्रिवियल नहीं होता है फंक्शन का, अगर डिक्रीजिंग नहीं है तो हम इंटीग्रल टेस्ट नहीं लगा पाएंगे. सो थ्री थिंग्स विल बी वेरीफाइंग, कंटिन्यूस, पॉजिटिव एंड डिक्रीजिंग. अगर डिक्रीजिंग है, देन ये रिजल्ट क्या कहता है कि सीरीज और ये इंटीग्रल विल कन्वर्ज और डाइवर्ज टुगेदर. मींस सीरीज का आंसर कन्वर्जेंस डाइवर्जेंस विल बी सेम जो इस इंटीग्रल का आंसर होगा. सो दैट मीन्स नाउ द थियरी शिफ्ट्स फ्रॉम सीरीज टू इंटीग्रल. अब ये इंटीग्रल किस तरह का इंटीग्रल है? इट्स एन इम्प्रॉपर इंटीग्रल, बिकॉज
If you understand the meaning of improper integral, that one of the limit is infinity, right? So jo definite integral hote hain, jaise 1 to 2, 3 to 4. Definite integrals are like a to b, where both a and b are finite. So definite integrals hume pata hai, they represent. What do definite integrals geometrically represent? Area under the curve, right? So well-defined area hota hai, finite area hota hai. But jab indefinite integrals aa jate hain, either one or both the limits are infinity, the improper integrals, tab wo guarantee nahi hoti hai ki unki value finite aayegi ki infinite aayegi. To integral ki convergence divergence ka matlab yehi hoga ki agar ye integral jo hai aapka f n dn ye finite aa gaya, then it implies this convergent, or if it is infinite, then this will imply divergent. तो सीरीज में जैसे हम बोलते हैं कि इफ द सम ऑफ द सीरीज इज वेल डिफाइंड वो कन्वर्जेंट है, अदरवाइज वो डाइवर्जेंट है. तो इंटीग्रल के भी कन्वर्जेंस डाइवर्जेंस का सेम मीनिंग है कि उस इंटीग्रल को सॉल्व करके जो आंसर आएगा, अगर एक फाइनाइट और यूनिक लिमिट आ गया, फाइनाइट आंसर आ गया, सो हम बोलेंगे दिस इंटीग्रल इज कन्वर्जेंट, एंड देन अकॉर्डिंग टू दिस रिजल्ट हम बोल देंगे सीरीज भी कन्वर्जेंट है. बिकॉज कन्वर्जेस और डाइवर्जेस टुगेदर का ये मतलब है कि जो भी इंटीग्रल का आंसर होगा वही सीरीज का आंसर होगा. तो इंटीग्रल टेस्ट इज केपेबल टू गिव यू टू बोथ द आंसर्स. कन्वर्जेंस का भी आंसर मिल जाएगा आपको, डाइवर्जेंस का भी आंसर मिल जाएगा, डिपेंडिंग अपॉन इंटीग्रल क्या आंसर आ रहा है. द ओनली प्रॉब्लम विद दिस टेस्ट इज, ओनली लिमिटेशन इज, तीन कंडीशंस आपको सेटिस्फाई करानी है. कंटिन्यूस होना चाहिए फंक्शन, पॉजिटिव और डिक्रीजिंग. कंटिन्यूस और पॉजिटिव डिफॉल्ट होते हैं, एज यू विल सी ऑलमोस्ट ऑल द एग्जाम्पल. सो वो जस्ट आपको लिखना ही है, बट डिक्रीजिंग आपको मैनुअली जो है वेरीफाई करना पड़ता है, राइट? सो लेट्स टेक अ सिंपल एग्जाम्पल. हम इसका प्रूफ बाद में करेंगे नेक्स्ट टाइम, बिकॉज प्रूफ हम आज कंप्लीट नहीं कर पाएंगे, बट लेट्स टेक द एग्जाम्पल टू अंडरस्टैंड दिस. से वी टुक दिस समिशन n इज इक्वल टू 1 टू इन्फिनिटी 1 बाय n, राइट? सो इसके ऊपर हमने पहले nth टर्म टेस्ट लगाया, तो उससे उसकी आई लिमिट जीरो. सो इट मे कन्वर्ज, मे डाइवर्ज. तो ये जो हमारा रिजल्ट है ये आया है बाय nth टर्म टेस्ट. nth टर्म टेस्ट से मीन्स कुछ कंक्लूजन नहीं आया. सो नाउ वी विल थिंक कि हम इसके ऊपर कॉशी इंटीग्रल टेस्ट लगा सकते हैं कि नहीं. तो उसके लिए यू नो द कंडीशंस आर, पॉजिटिव होना चाहिए वो है, कंटिन्यूस होना चाहिए वो है, कंटिन्यूस भी है, एंड देन द कंडीशन इज इट शुड बी डिक्रीजिंग. सो एफ एन इज 1 बाय एन शुड बी डिक्रीजिंग. डिक्रीजिंग कैसे वेरीफाई करोगे? एक फंक्शन डिक्रीजिंग है कि नहीं, हाउ डू यू चेक दैट? इट्स डेरिवेटिव शुड बी नेगेटिव. इसका डेरिवेटिव निकालेंगे, माइनस 1 बाय एन स्क्वायर विच इज क्लियरली नेगेटिव, देयरफोर yes, this is decreasing. So this is going to happen in the all the questions of integral test. आपको decreasing जो prove करना है वो derivative वाले test से आपको prove करना होगा that the slope is negative, the value of the derivative is negative. That's why उसको function के साथ connect किया है, ताकि आप derivative का जो concept है वो use कर पाओ. And once you see that the all the three conditions of integral test are satisfied, so you can apply the test now. तो ये तो क्वालिफाइंग कंडीशंस है कि टेस्ट हम अब लगा सकते हैं. अब टेस्ट लगाने के लिए आपको इंटीग्रल सॉल्व करना है. अभी के लिए वी आर जस्ट नॉट डिस्कसिंग दिस कंडीशन, आई विल डिस्कस दिस इन डिटेल नेक्स्ट टाइम. अभी के लिए वी आर जस्ट रिज्यूमिंग ये जो कैपिटल है ना, ये वन ही है. मीन्स आपको जो सीरीज गिवन है वो फर्स्ट टर्म से ही गिवन है. सो ये कैपिटल एन इज वन. सो आई विल बी इवेल्युएटिंग द इंटीग्रल 1 टू इन्फिनिटी 1 बाय एन डी एन. एक्चुअल में इसको ऐसे लिखा जाता है, क्योंकि जब इंटीग्रल्स में लिखते हैं तो हम एफ एक्स लिखते हैं. सो चाहे आप वैसे ये लिखो चाहे ये लिखो, बट दिस इज लाइक वी आर फेमिलियर विद दिस एक्स काइंड ऑफ नोटेशन फॉर कंटिन्यूस वेरिएबल, तो हम ये यूज करते हैं. आपको बुक्स में भी ये नोटेशन मिलेगा, बट इट मीन्स वन एंड द सेम थिंग, राइट? सो या वॉट इज द वैल्यू ऑफ दिस इंटीग्रल, कैन यू टेल मी दैट? What is the value of this integral? How you are going to solve this integral? 1 by x ka integral kya hota hai? Log x.
therefore divergent integral की value infinite आने का मतलब है this is divergent, right? Therefore series is also divergent. जिस series का ये original question था वो भी divergent है because by integral test. क्योंकि integral test ये कह रहा है कि जो integral का answer आएगा finite आ गया तो convergent, infinite आ गया तो divergent. So this is how it's easy to apply this integral test. But only thing is इसमें ये पहले आपको conditions check करनी पड़ती हैं जिसमें ये default satisfied होते हैं continuous और positive वाले, but ये decreasing आपको justify करके दिखानी है. So once they are applicable, you can apply the test and solve the integral. अगर इसकी value finite आ जाती हमारी series convergent हो जाती. So that's a very important example. Harmonic series it's a very important series. We'll talk about it more in the next lecture. This is a harmonic series summation 1 by n and this is divergent by integral test. Because nth term test se hume pata nahi chala tha ye convergent hai ke divergent hai, but integral test se we got an answer. Ab aapko isse hierarchy of questions samajh aana shuru ho gaya hai ki questions karte kaise hain. Pehle ek test apply karo, agar usse koi answer nahi aaya then you apply the other test, right? Yes, yep. So we have two minutes. Please ask your doubts. Lower limit 1 is this. जहां से submission start हो रहा है वहां से मैंने integral को evaluate किया है. इसको हम detail में next time में बताओगे कि lower limit 1 क्यों लिया है. Upper limit हमेशा infinite होगा. Lower limit actual according to the statement capital N होना चाहिए और capital N का यहाँ पे कुछ connection है कि decreasing function कहाँ से होना start हुआ है वो value होती है. But time being you just understand जो हमें given summation था 1 वहीं से मैंने integral evaluate किया है. ये गलत नहीं है, I'm not doing anything wrong, but ये सही क्यों है that I'll justify with the coming examples, right? And those of you who are concerned with the slides going front and back, I've already told you I have shared the note and will also keep on sharing the notes. So आप लिखने पे focus मत किया करो, आप समझने पे किया करो, so that we can have the productivity in class. Yeah. So please ask your questions, Madhur. Riya. एक्सक्यूज मैम, एक बात पूछ रही थी आपसे. जब हम सीक्वेंस में जब फैक्टोरियल क्वेश्चंस होते हैं जिसमें फैक्टोरियल आता है उनको बाउंडेड फ्रॉम अबव कैसे चेक करते हैं? आई थिंक दैट्स अ वेरी स्पेसिफिक डाउट. आप फैक्टोरियल में इसको डिस्कस कर सकते हो बिकॉज अभी हैव टू गो इन मच डिटेल. सीक्वेंस में मीन्स ऐसा क्योंकि जनरल टेक्निक नहीं है. फैक्टोरियल्स का एक ही टेक्निक है कि उसको एक्सपांड करो और कुछ टर्म्स कैंसिल हो जाएंगे एंड देन यू चेक. There is no general technique which will work for all the factorial containing questions. So it will depend upon the question to question actually कि कैसे check करना है आपको. मैम एक question था, आप एक बार please करके बता दूंगे? बेटा अभी time नहीं है, you can hold on that for the tutorial. आप tutor teacher से पूछ सकते हो अपने, या I will you will ask me next time otherwise. Okay मैम, एक बात और थी. मैम जो अभी आपने लिमिट सॉल्व करी थी ना ये वाली log n माइनस log 2n प्लस 1, एक बार उसको सॉल्व करके दिखाना मैम. इट्स इजी हियर, ये कैंसिल हो जाएगा ना. ये देखो n से डिवाइड करोगे 1 ओवर 2 प्लस 1 बाय n. n से डिवाइड करोगे ना तो ये 1 बाय n गोज टू 0 एज n गोज टू इनफिनिटी तो log 1 बाय 2. अगर मैम इसको मैं अलग अलग से करे log n माइनस log 2n प्लस 1 करें फिर इनफिनिटी माइनस इनफिनिटी बनेगा ना. वो इनडिटर्मिनेट फॉर्म है, उस फॉर्म में दैट्स नॉट एन आंसर. उसको आपको किसी और फॉर्म में ट्रांसफॉर्म करना ही पड़ेगा, तो इसीलिए उसको हमने ऐसे लिख लिया. अगर आप अलग अलग करके करते हो तो इट्स दैट्स नॉट एन आंसर, दैट्स इनडिटर्मिनेट. उसको आपको इस फॉर्म में ही लाके सॉल्व करना पड़ेगा. ओके थैंक यू मैम. ये log of infinity by infinity बन रहा है. तो ये
लॉग अगर ना होता तो आप एलोपिटल लगा सकते थे, बट दिस इज लॉग ऑफ इन्फिनिटी बाई इन्फिनिटी. यहाँ पे एलोपिटल नहीं लग रहा है, यहाँ पे ऐसे ही सॉल्व हो रहा है. Ma'am, in previous lectures, you taught us that if we find limits, like if it is a finite limit answer, so it is convergent, right? That's for sequence. Don't get confused. Sequence and series, I'm getting confused right here. Can I take your doubt? You can message me on or email me. मैम एक बार ये वाली स्लाइड में वो ln 1/2 वाला फिर से समझा दो. आई डोंट थिंक सो. क्या नहीं समझ में आया बेटा? मैंने इसको सिर्फ n से डिवाइड किया है ना, वो 1 n से डिवाइड किया अंदर ही, log को तो log ही रखा है. सो ऊपर 1 हो गया, ये 2 हो गया, ये 1/n हो गया, समझ. तो ये 0 हो जाएगा, ये 1/2, राइट? ओके. सो अगर आप लोगों का WhatsApp ग्रुप है, सो यू कैन ऐड मी एंड आस्क मी डाउट्स देयर. आई कैन डू दैट. Or we can have a separate doubt class also, maybe somewhere in the next week. But right now I have to leave. Can you give us your email address? Yes, you can note down my email address. Yeah. Okay then, I'm leaving. Thank you.